أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
سبحان الله عما يشركون
قرآن حکیم کا 27 پارہ حضرت نے سماعت کیا. حضرت لوط علیہ السلام کا واقعہ چل رہا ہے. حضرت لوط علیہ السلام کی قوم ایک انتہائی خطرناک اخلاقی مرض میں مبتلا تھی. وہ عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس جاتے تھے, جس کو سوڈومی کہتے ہیں, ہومو سیکسولیٹی. دنیا میں اس سے پہلے یہ حرکت اور کسی نے نہیں کی. اس حرکت کی ایجاد, اس عمل بد کی ایجاد لوط علیہ السلام کے قوم نے کی, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, ارے تم ایسی حرکتیں کر رہے ہو کہ اب تک کسی نے کیا ہی نہیں, سورۃ الشعراء میں. اور اس سے حیرت انگیز بات تو یہ ہے کہ دنیا کی بڑی بڑی حکومتیں اس ذلیل حرکت کو سند جواز عطا کر رہی ہیں, اور ایک مرد کی شادی دوسرے مرد سے ہو رہی ہے, ایک عورت کی شادی دوسرے عورت سے ہو رہی ہے. گویا اس ذلیل حرکت کی سرپرستی حکومتیں کر رہی ہیں, اور ظاہر ہے کہ ان کی اس جسارت بیجا اور جرأت بے محابہ کا انجام انتہائی بھیانک اور انتہائی خوفناک ہونے والا ہے. اس لیے کہ یہ چیز ان نیچرل ہے, فطرت کے خلاف ہے, اور جو کوئی فطرت کے خلاف کوئی کام کرتا ہے گویا کہ وہ پوری فطرت سے, پوری نیچر سے الگ ہو جاتا ہے. اور جو شخص ان نیچرل کام کرے اس کے ساتھ ان نیچرل سلوک کیا جاتا ہے عذاب کی شکل میں. اللہ تبارک و تعالی نے اس بستی کے اوپر کچھ فرشتوں کو مسلط کیا اور انہوں نے اس بستی کو تل پٹ کر دیا. فلما جاء امرنا جعلنا عالیہا سافلہا, ہم نے اس بستی کے عالی کو یعنی اوپر والے حصے کو سافل, نچلا حصہ بنا دیا, یوں تل پٹ کر دیا ہم نے. اس لیے کہ الٹا کام کر رہے تھے, ہم نے عذاب بھی جزا من جنس العمل کے طور پر, جیسے کرتوت ویسی سزا, ہم نے ان کی بستی کو الٹ دیا. نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ اللہ تبارک و تعالی کا قانون مکافات, قانون جزا اور سزا جو دنیا میں ہے, یہ کسی بستی کو اس وقت تک تباہ نہیں کرتا یا اس بستی کی تباہی کا کامل فیصلہ نہیں کرتا جب تک کہ اس بستی کے لوگوں میں قابل لحاظ بھلائی موجود ہو. اور اگر کسی بستی میں نیکی اور فلاح اور خیر اتنی بھی نہ رہ جائے جتنی کہ آٹے میں نمک, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا قانون مکافات, قانون جزا اور سزا نمودار ہوتا ہے, اچھے لوگوں کو بچا لیا جاتا ہے اور بقیہ لوگوں کے ساتھ وہی سلوک کیا جاتا ہے جو ایک ہوشمند باغباں اپنے باغ کے سڑے ہوئے پھلوں کے ساتھ کرتا ہے, ان کا پھینک دیا جاتا ہے. جملہ یاد رکھا جائے, اللہ کا قانون مکافات, قانون جزا اور سزا اس وقت تک کسی بستی کی کامل تباہی کا فیصلہ نہیں کرتا جب تک کہ کسی بستی میں کچھ بھی خیر موجود ہو.
और अगर उस बस्ती में उतनी भी नेकी मौजूद ना हो जितनी कि आटे में नमक होता है, तो अल्लाह तबारक व ताला का यह कानून जजा और सजा नमूदार होता है और अच्छे लोगों को बचा लिया जाता है, निकाल लिया जाता है, और बकिया लोगों के साथ वो सलूक किया जाता है जो एक अकलमंद और होशमंद बागबान अपने बाग के सड़े हुए फलों के साथ करता है, कि वो ना बेचने के काबिल रहते हैं और ना खाने के काबिल रहते हैं, उनको उठा करके कचरे के ढेर में फेंक दिया जाता है। इसी तरीके से अल्लाह तबारक व ताला उन इंसानों के साथ सलूक करता है, और वही इस बस्ती के साथ हुआ। अब ये बस्ती जिसका नाम सदूम था या सुदूम था, ये बहरे मय्यित का, बहरे मुर्दार का, डेड सी का हिस्सा बन चुकी है। बरतानवी टीम ने, एक तहकीकाती टीम ने बरतानिया के इस तबाह शुदा बस्ती के रूइंस और उनके खंडरात का पता लगा लिया। बरतानिया की एक तहकीकाती टीम ने इस बस्ती के खंडरात को बहरे मय्यित के अंदर किनारे पर दरियाफ्त कर लिया है। अब ये पूरी बस्ती बहरे मुर्दार का हिस्सा है, और जानते हैं ये बस्ती जिस समुंदर का हिस्सा बन गई है उसका नाम बहरे मय्यित है, जिसको अंग्रेजी में डेड सी कहते हैं, और ये वो समुंदर है जिसके अंदर कोई भी जानदार चीज नहीं रहती, मछली नहीं रह सकती इसमें, कीड़ा मकोड़ा नहीं रह सकता, कुछ भी नहीं रह सकती इसमें, कोई भी जानदार चीज इसमें जिंदा नहीं रह सकती। इसी वजह से इसका नाम बहरे मुर्दार है, डेड सी, इसमें कोई जिंदा चीज बचती नहीं ना रहती है। और पानी की, वाटर की जो बॉयंसी है, उछाल, और पानी की वाटर की जो डेंसिटी है, कसाफत, वो इतनी ज्यादा है उसकी कसाफत और बॉयंसी कि अगर किसी को तैरना ना आता हो और इस दरिया में कूद पड़े तो डूबेगा नहीं। आदमी को अगर तैरना ना आता हो, जरा कूद करके किसी नाले में भी देखे, डूब जाएगा, मर जाएगा। लेकिन ये समुंदर है, एक तो खसूसियत इसकी ये है कि इसके अंदर कोई भी चीज जिंदा नहीं रह सकती, दूसरे इस दरिया के पानी की कसाफत एंड डेंसिटी और इसकी बॉयंसी, उछाल ऐसी है कि अगर किसी आदमी को तैरना भी ना आता हो तो वो डूबेगा नहीं। बाकायदा एक तस्वीर हमने देखी, एक औरत है वो ऐसे लेटी हुई है पानी के ऊपर और तैर रही है, हाथ पैर भी नहीं हिला रही, डूब भी नहीं रही है। उसका मैंने एक मंजर देखा डेड सी का। अब ये बस्ती जिसके ऊपर अल्लाह तबारक व ताला का आजाब आया, अननेचुरल काम करती थी, ये अब उसी बहरे मुर्दार का एक हिस्सा बन चुकी है। और एक मुतमद्दिन और तरक्की याफ्ता कौम अब एक किस्से पारीना बन चुकी है, तारीख का एक गया गुजरा वरक बन करके रह गई। ऐसी नापाक कौमों के साथ अल्लाह तबारक व ताला का फैसला ऐसे ही होता है। बताया गया कि जब बस्ती उल्टी गई तब भी लोग जिंदा थे, और फिर पत्थर बरसाए गए। कैसे पत्थर? कहा गया हजारतम मिन सिज्जील मुसव्वमतन इंद रब्बिक, एक एक पत्थर निशान ज्यादा था। मुसव्वमा का मतलब होता है मार्क्ड, मार्क्ड, मार्क किया हुआ कि कौन सा पत्थर किसको लगना है। और ये हजारतम मीन सिज्जील क्या होता है? हजारा मीन पत्थर, स्टोन, लेकिन ये हजारा मीन सिज्जील क्या है? हजारा मीन सिज्जील का मतलब होता है पके हुए या पकी हुई मिट्टी के गोल पत्थर। हजारतम मीन सिज्जील का मतलब पकी हुई मिट्टी के गोल पत्थर। पूरी दुनिया के अंदर किसी पहाड़ में या किसी पहाड़ी में इस तरीके के पत्थर नहीं पाए जाते। पता ये चला कि बाकायदा ये मखसूस पत्थर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से भेजे गए थे, इसलिए कि हजारतम मिन सिज्जील पकी हुई मिट्टी के गोल पत्थर ये दुनिया की किसी पहाड़ी में, किसी पहाड़ के अंदर पाए ही नहीं जाते। गोया ये पत्थर अल्लाह तबारक व ताला की तरफ से बरसाए गए, और मुसव्वमतन इंद रब्बिक, हर पत्थर मार्क्ड था किसको कौन सा पत्थर लगना। इस तरह ये पूरी बस्ती इस अदाब इलाही के लपेट में आकर के तबाह बर्बाद की गई। ये पूरा का पूरा वाकया यहां बयान किया गया, और पारे का आगाज भी हो रहा है قال فما خطبكم ايها المرسلون انا ارسلنا الى قوم مجرمين لنرسل عليهم حجاره من سجيل।
वहां उस बस्ती के अंदर एक घर फमा वजदना फिया गैर बैतिन मिनल मुस्लिमीन, एक मुसलमान घर था खाली, और उन्हीं को वही मोमिन भी कहा गया। इसका मतलब पूरी बस्ती के अंदर कोई भी मुसलमान घर नहीं था सिवाय हजरत लूत अलैहि सलाम के घर के। एक नुक्ता यह मिला कि मुसलमान सिर्फ उन्हीं को नहीं कहते जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाए, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उम्मतियों ही को मुसलमान नहीं कहते, बल्कि तमाम अंबियाए किराम की वो उम्मत, उम्मते इजाबत जिन्होंने अपने अंबियाए किराम की हाथ पर इस्लाम कबूल किया, उनकी बात मान ली, आदम से लेकर जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर नबी के हाथ पर उनकी उम्मत में से जिन जिन लोगों ने इस्लाम कबूल किया वो सबके सब मुस्लिम हैं। गोया सिर्फ उम्मत मोहम्मदिया में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर ईमान लाने वालों का नाम ही मुस्लिम नहीं, बल्कि तमाम अंबिया किराम के पैरोकारों का नाम मुस्लिम था, और उनको मोमिन भी कहा गया। इसका मतलब हर मोमिन मुस्लिम होता है मगर हर मुस्लिम मोमिन नहीं होता, इसमें उमूम खुसूस मुतलक की निस्बत है मंतिक में। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने यह फरमाया, तुम हमारी कुदरत देखना चाहते हो, एक कौम को हमने इस तरह तबाह बर्बाद कर दिया, सिर्फ दो एक फरिश्ते आए और तबाह बर्बाद करके चले गए, हमारी कुदरत देखना चाहते हो, कायनात पे गौर करो। फरमाया गया इसमें देखिए आप मूसेउन उसात दे रहे हैं, यानी हम कायनात को एक्सपेंड कर रहे हैं, उसको एक्सपेंशन कर रहे हैं कायनात की, हम कायनात वसी से वसी तर होती जा रही है, और साइंसदानों ने इस हकीकत का इजहार इस तरह किया है कि कायनात इतनी तेजी से बढ़ रही है और एक्सपेंड हो रही है, वसी हो रही है। उसकी मिसाल उन्होंने दी कि अगर एक हवाई जहाज को, एक ख्याली हवाई जहाज जिसकी रफ्तार नूर की रफ्तार हो, नूर की रफ्तार क्या है, स्पीड ऑफ लाइट इन वैक्यूम, खला में जो रोशनी की रफ्तार होती है, अंदाजा किया गया कि 300,000 किलोमीटर पर सेकंड, यानी एक सेकंड में तकरीबन 300,000 किलोमीटर का सफर करता है नूर। तो अगर ऐसा कोई हवाई जहाज हो जिसकी रफ्तार नूर की रफ्तार हो और ये उड़े, कायनात के आखिर में पहुंचते पहुंचते कायनात उतनी ही और हो जाएगी, डबल हो जाएगी, इतनी तेजी से बढ़ रही है, नहीं समझ में आया। कोई ख्याली हवाई जहाज जिसकी रफ्तार नूर की रफ्तार हो उसको छोड़ा जाए, कायनात मतलब कायनात ये है, इसे यहां फिलहाल है, इसे मान लिया जाए कि यहां रुकी हुई, थमी हुई, जबकि थमी हुई नहीं है, फर्ज कर लिया जाए, एक खत खींच दिया जाए कि यहां रुकी हुई है। अब ये आपका ख्याली जहाज जिसकी रफ्तार नूर की रफ्तार है 300,000 किलोमीटर पर सेकंड दौड़ रहा है, ये उड़ रहा है, जब तक कायनात के आखिरी हद तक पहुंचेगा तब तक कायनात उतनी ही दूर हो चुकी होगी जितना कि यह सफर करके आया है। इसका मतलब आपका यह ख्याली जहाज हमेशा ये कायनात के बीच ही में रहेगा, कभी कायनात की हद तक नहीं पहुंच सकता, ये कायनात की उसात है। अल्लाह ने फरमाया मेरी कुदरत देखना चाहते हो, वह समा बनाइनाहा बिअयदी वइन्नाला मूसून, क्या हाकिमाना अंदाज है, क्या बाजमत अंदाज है बोलने का, अल्लाह अकबर, रोंगटे खड़े हो जाते, अल्लाह तबारक व तआला की अजमत का अंदाजा होता है। हमारे पास आंखें हैं मगर हम देखते नहीं, कान हैं मगर सुनते नहीं, अक्ल है मगर गौर व फिक्र नहीं करते। अल्लाह तबारक व तआला ने कायनात पे गौर व फिक्र करने वालों को अक्लमंद कहा है, जो सब कुछ पढ़ते हैं मगर कायनात को नहीं पढ़ते, अल्लाह तबारक व तआला उनको पागल कहता है, जाहिल कहता है, इनके पास अक्ल नहीं है। इन फिख्तलाफ अल्लैल व नहार लआयातिल लूलिल अलबाब, गर्दिश लैल व नहार में, रात और दिन के इख्तलाफ में, गर्दिश लैल व नहार में दर हकीकत निशानियां हैं उन लोगों के लिए जिनकी खोपड़ी में वो सफेद चीज होती है जिसको भेजा कहा जाता है। अगर भेजा ही ना हो तो आदमी देखेगा और नजर अंदाज करके निकल जाएगा। कुछ लोग होते हैं जो बहुत हसास होते हैं। हजरत उस्मान गनी रजी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में रिवायत आई है, हदीस सही है, कि जब वो किसी कब्र के पास से गुजरते तो इतना रोते कि आपकी रीशे मुबारक दाढ़ी तर हो जाती आंसुओं से। उनसे पूछा गया तुज़करु अल जन्नत व नार फला तबकी, आपके सामने जन्नत और जहन्नम का तस्करा होता है, जहन्नम के अजाबात का तस्करा होता है, लेकिन आप नहीं रोते,
लेकिन जब किसी कब्र के पास से गुजरते हैं, किसी मुर्दे को दफन करते हुए देखते हैं आप, तो इतना रोते हैं कि आपकी दाढ़ी तर हो जाती है। आखिर क्या बात है? कहा, मैंने जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यह सुना है कि कब्र अव्वलु मनाजिलिम मिन मनाजिल आखिरा, अव्वलु मंजिलिम मिन मनाजिल आखिरा, आखिरत की मनाजिल में से पहली मंजिल है, और इस पहली मंजिल में जो कामयाब हो गया, बाद के मराहिल, बाद के मनाजिल उसके लिए आसान, और यहां जो फंस गया वो हर मरहले में, हर मंजिल में फंसता चला जाएगा। आदमी मनोमन मिट्टी के नीचे चला गया, अब उसके साथ क्या होने वाला है मालूम है? हदीसे सही मौजूद है मुस्लिम शरीफ की कि आदमी के साथ तीन चीजें चलती हैं, दो वापस आ जाती हैं, एक साथ जाती है। दो चीजें कौन सी वापस आ जाती हैं? माल और अहलो आयाल। माल तो वहीं रुक जाता है, अहलो आयाल थोड़ी दूर तक चलते हैं रस्म में वफा निभाने के लिए, दोस्ती के उसमें आता है, मर गया दोस्त था मेरा, लेकिन साथ में कोई नहीं जाता। जिसके लिए जिंदगी में, जिंदगी भर वो हलाल और हराम की तमीज नहीं करता, वो घर फौरन उसका साथ छोड़ देता है, उसकी कार उसका साथ छोड़ देती है, उसका मकान उसका साथ छोड़ देता है, एक इंच हटने के लिए तैयार नहीं। अब मनोमन मिट्टी के नीचे चला गया, चारों तरफ तारीकी है, ऊपर जो सरसराते हुए सांप हैं, बिच्छू हैं, और अंदर सवाल तो जवाब का सिलसिला है, जहन्नम की खिड़की या जन्नत की खिड़की, तारीकी, चारों तरफ अंधेरा, ग्रोपिंग कर रहे हो, चारों तरफ अंधेरा है, और इतने में उसका अमल हाजिर होता है। अगर नेक है तो कहा घबराना नहीं, यहाँ की वहशतों का मुनिस मैं, तेरा गमखार मैं, तमाम लोगों ने साथ छोड़ दिया ना, घबरा नहीं, मैं तेरे साथ हूँ, मैं जिंदगी भर तेरे साथ रहा, यहाँ भी तेरे साथ, मैदान महशर में भी तेरे साथ, पुलसरात में भी तेरे साथ, जन्नत के दरवाजे तक तुझे पहुंचा कराता हूँ। तो गोया कि आमाले सवालिहा से आदमी को मोहब्बत करनी चाहिए है ना, वल बाकियात सवालिहात, बाकी रहने वाली चीज अल्लाह ने फरमाया नेकियां, वल बाकियात सवालिहात खैर, बाकी रहने वाली चीज नेकियां हैं, ये बेहतर है। सब साथ छोड़ के वापस आ जाते, जाने वाली चीज नेक अमल। तो नेक अमल से आदमी को मोहब्बत करनी चाहिए, जो कब्र की अंधेरियों में आपका साथ दे, मैदान महशर में आपका साथ दे, पुल सिरात पर आपका साथ दे, जन्नत के दरवाजे तक आपका साथ दे, वो आपका अमल है। तो कायनात को हम वसी कर रहे हैं, एक्सपेंड कर रहे हैं उसको, और उसका कांदादा मैंने अभी बताया कि साइंसदानों ने ऐसा कहा कि कायनात वसी से वसी हो जी, तर होती चली जाती, और फरमाया वल अर्द फरशनाहा फनिअल माहिदून, अल्लाह खुद अपनी तारीफ कर रहा है, और यकीनन वो तारीफ के काबिल है, वो तकब्बुर के लायक है, वो जितना तकब्बुर करे कम है। कहा वल अर्द फरशनाहा फनिअल माहिदून, कायनात की उसात तो इतनी बड़ी, इतनी ज्यादा कि मैथमेटिक्स के पैमाने, फिजिक्स के पैमाने नापते नापते थक जाएं, नाप न सकें, ज्योमेट्री के पैमाने थक जाएं, मगर उस आग को ना नाप सकें, ये कायनात की उस आग का अंदाजा है, कायनात की उस आग ये है, ये हमारी कुदरत है। तुम्हारे पास क्या है? ज्योमेट्री है, तुम्हारे पास मैथमेटिक्स है, तुम्हारे पास फिजिक्स है, जरा फिजिक्स के पैमानों को लाओ सामने, फिजिक्स के मेयारों को सामने लाओ, मैथमेटिक्स के और ज्योमेट्री के पैमानों को लाओ, और हमारी कायनात की उस आग को नापने के लिए नापने की कोशिश करो। मेरे जलाल की कसम, मेरी इज्जत की कसम, तुम्हारे मैथमेटिक्स और ज्योमेट्री के पैमाने, फिजिक्स के पैमाने, मेयारात थक थक जाएंगे, मेरी कायनात की उसात को नाप नहीं सकते तुम। ये तो फरमाया गया बस समा बनाईना बेदुमईना लमुस, फरमाया गया वल अर्द फरशना, हमने जमीन को फर्श बना दिया, फनेमल माहिदून, देखो किस तरह हमने उसका गहवारा बना दिया। महद माने झूला होता, झूला समझ गए, ये ऐसे ऐसे होता है ना झूला, ऐसे झूला, अल्लाह तबारक व तआला ने इसको बिल्कुल झूले की तरह बनाया, ये पानी के ऊपर है, अल्लाह तबारक व तआला ने इसके ऊपर पहाड़ों का खूंटा ठोंक दिया ताकि चलना आसान हो जाए, अच्छा फर्श बन जाए ताकि तुम लोग इस पर चलते चलते लुढ़क ना जाओ, ये भी अल्लाह तबारक व तआला की बहुत बड़ी कुदरत। और कितनी बड़ी है जमीन, अल्लाह अकबर, मैंने अंदाजा किया, साइंसदान ने लिखा है कि इसका जो सरकमफेरेंस है, इसका सतह इसकी तकरीबन 50 करोड़ मील है, कितना है? उसका सरफेस जो है, उसका सरफेस कितना है? 50 करोड़ मील है, जमीन का जो सरफेस है, सतह उसकी, और इसका डायमीटर कितना है? डायमीटर किसको बोलते हैं? कुत्र को, और निस्फे कुत्र को, निस्फे डायमीटर को, दैट इज कॉल्ड रेडियस। तो इसका जो कुत्र है, यह कुत्र तकरीबन 30,000 माइल है,
30,000 माइल इसका डायमीटर है। अंदाजा लगाइए जमीन कितनी वसी है, 50 करोड़ माइल इसका इसकी सतह है और इसका सरकमफ्रेंस 30,000 माइल। ये जमीन को उसात का अंदाजा। उसके बाद कहा अब भागना है तो किधर भागोगे तुम, मेरी तरफ भागो। फिर रुई लल्ला, एक आदमी ने एक आदमी से सवाल किया, जनाब ये बताइए हकीम साहब या मौलवी जी, ये बताइए कि एक आदमी आसमान को कमान बना ले और जमीन को तीर बना ले और हदफ टारगेट अगर इंसान हो तो इंसान भागकर कहां जाए? जवाब दो। एक आदमी ऐसा करे, आसमान को कमान बना ले और जमीन को तीर बना ले और आसमान की इस कमान के ऊपर जमीन के तीर को रखकर टारगेट और हदफ अगर इंसान को बनाए तो इंसान भाग कर जाएगा? तो हकीम ने जवाब दिया भाग कर उसकी बगल में आ जाए। अरे भाई, जो इतने बड़े आसमान को कमान बना सकता है और इतनी बड़ी जमीन को तीर बना सकता है तो उसकी बगल भी तो बड़ी होगी, तो भाग करके उसकी बगल में आ जाए। अब अल्लाह फरमाता है शैतान चारों तरफ से हमला कर रहा है, शैतान चारों तरफ से हमला कर रहा है, इधर से आगे से पीछे से दाएं से बाएं से, अब भागना है तुझको, किधर भागता? डायरेक्ट आगे मेरी तरफ आ जा, फिर रुई लल्लाह अल्लाह की तरफ भाग कर आ जा, यहां महफूज हो जाएगा। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया कि इंसानों की अजीब तारीख रही है, एक अफसोसनाक और अलमनाक, कि जो लोग उन्हें सीधा रास्ता दिखाने के लिए आए, हादी बनकर आए, उनके खैरख्वाह थे, उन्हीं को बुरा भला कहा गया, उन्हीं को मारा गया, पीटा गया, उनको उनके शहर से निकाल दिया गया, यहां तक कि कत्ल भी कर दिया गया। ऐसा नहीं हुआ अंबिया के साथ? ऐसा ही हुआ अंबिया के साथ, उनको जादूगर कहा गया, उनको पागल कहा गया। कदालिक मा अतल्लजीना मिन क़ब्लिहिम मिन रसूलिन इल्ला क़ालू साहिरुन अव मजनून। ये कायनात की तारीख रही है, ये इंसानों की तारीख बताई गई कि जितने भी रसूल उनके खैर ख्वाह बनकर के आए और जन्नत का रास्ता बताने के लिए आए उनको बुरा भला कहा गया। यानी इसका मतलब जिसके पास हिदायत थी, हिदायत जिनके पास थी, उन्हीं लोगों को बेहिदायत लोगों ने, बाहिदायत अफराद को बेहिदायत लोगों ने हमेशा बुरा भला कहा। आज देखिए तरह तरह के सवाल किए जाते। अरे एक आमी आदमी अगर सवाल करे तो चलो भाई उसके पास अक्ल नहीं है, मौलवी सवाल करता है। अगर एक मक्खी गिर जाए इसमें पानी में या खाने पीने की चीज में तो डुबो कर निकाल लिया जाए, कीड़ा गिर जाए और मकोड़ा गिर जाए तो उसको बेचारे को मुहावरा भी मालूम नहीं है, मकोड़ा कोई चीज नहीं है। जैसे कहा जाए चलिए चाय वाय पीते हैं, वाय का क्या मतलब होता है? कोई मतलब होता है क्या? खाना वाना खा लेते हैं, ये वाना क्या होता है? कुछ नहीं, ये वाना क्या होता है? तो ऐसे ही कीड़ा मकोड़ा है, मकोड़ा अलग से कोई चीज नहीं, मौलवी को मालूम भी नहीं मकोड़े का क्या मतलब होता है। ये उसके मबलग इल्म को देखो आप, उसको मालूम नहीं मकोड़ा कोई चीज नहीं है, एक मोहम्मद लफ्ज है, मीनिंगलेस वर्ड है। जैसे वो ये मतलब पूछ रहा वाय गिर जाए तो क्या होगा, उसका सवाल कैसा है? अगर कोई चाय पी ले तो क्या और अगर वाय पी ले तो क्या? बताओ कोई अगर ये बोले मौली साहब जवाब दो वाय पी ले कोई तो, अरे पागल है ये, वाय का क्या मतलब होता है? तो ऐसे ही कीड़ा गिर जाए तो समझ में आता है, वो पूछ रहा मकोड़ा गिर जाए तो क्या होता है? मकोड़ा कोई लफ्ज ही नहीं है, कीड़े के साथ आता है। जैसे चाय के साथ वाय आता है, वाय का कोई मतलब, इसी तरह कीड़े के साथ मकोड़ा होता है, मकोड़ा अलग से कोई चीज नहीं होती, कीड़ा ही होता है। मौली को इतना भी मालूम नहीं है कि उर्दू क्या होती है, कीड़ा मकोड़ा चाय वाय ऐसा होता है। जैसे वाय का कोई मतलब नहीं होता, वैसे मकोड़े का कोई मतलब, ये मतलब है। ऐसे लोग अगर सवाल करें तो बरी अकलो हिम्मत बपाए ग्रीस, ऐसे लोगों की अकलों पर रोने के अलावा और क्या किया जा सकता है। अब हम असल मसला की तरफ आते हैं कि मक्खी के बारे में खास हुक्म है, अल्लाह तबारक तआला ने यह बताया अपने रसूल के जरिए कि उसके एक पर के अंदर शफा होती है और एक पर में जहर होता है। जब ये किसी चीज पर गिरती है तो अपने उस पर के साथ गिरती है जिसके अंदर जहर होता है, तो डुबो लीजिए उसको, और अगर आपकी तबीयत नहीं कह रही है तो फेंक दो, कौन कहता है उसको खाओ उसको पियो भाई, वो तो जवाज है। कोई चीज जायज हो तो उसका ये मतलब है कि खाया भी जाए। जैसे
चार शादियां करना जायज है? जरूरी तो नहीं है, जरूरी तो नहीं है, चार शादी जायज है। अब कोई कहे जरूरी है, जरूरी कैसे हो जाएगा? अगर कर लेता पता तो अच्छी बात है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर कहना कि जरूरी है, ये जरूरी नहीं, तो ऐसे ही। अच्छा, एक साहब कहने लगे अहले हदीस हर बात में कहते हैं, हदीस हदीस चाय जायज है ना जायज है इसकी हदीस लाओ, चाय पी जाए कि नहीं, चाय जायज है कि ना जायज है इसकी हदीस लाओ। तो मौलवी क्या जवाब देता है? जवाब यह देता है, चाय किन चीजों से मुरक्कब है? बोले दूध डाला जाता है। बोले दूध हलाल है क्या हराम? बोले हलाल है। शक्कर डाली जाती है, शक्कर हलाल या हराम? हलाल है। पानी डाला जाता है, पानी भी हलाल ही है। आग जायज है इस्तेमाल करना, लकड़ी उसके अंदर जो लगाई गई वो भी जायज है। तो अब इसका मुरक्कब, इसके मुफरदात अगर हलाल है तो मुरक्कब भी हलाल हो गया, लिहाजा चाय जायज है, इसलिए कि हलाल का मुरक्कब हलाल ही होता है। अच्छा, ज्यादा बता दिया गया कि चाय पीना जायज है, इसलिए कि कोई हलाल हराम इंग्रेडिएंट नहीं, उसके अंदर कोई हलाल जूस नहीं है। हाँ, सब हलाल हो मगर फिर भी हराम हो जाता है। मसलन चावल हलाल, शक्कर हलाल, दूध हलाल, पानी हलाल, आग इस्तेमाल करना जायज, सारी चीजें मिला करके अगर खिचड़ा बना लिया जाए पीर का तो हलाल या हराम? बोले हराम। क्यों? इसलिए कि हुर्मत बाहर से आ गई है कि इसे अल्लाह की तरफ ने गैरुल्लाह की तरफ मंसूब कर दिया गया। मा उहिल्ला बिहि गैर, देखो जायज चीजें मिली हुई है लेकिन इंतसाब गैर की तरफ हो गया, अल्लाह के अलावा की तरफ, हराम हो गया। तो सारी चीजें जायज मगर गैरुल्लाह की तरफ मंसूब हो गया, उसका खाना हराम हो गया। ये नुक्ता पेश नजर रहे। तो कीड़े और मकोड़े की बात अजीब रही। अच्छा, ये मक्खी के बारे में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कहा कि जवाब दिया जाए हदीस से। हम कुरान से जवाब देते हैं ना। अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया सूरह यासीन के अंदर कि जैसे मुर्दा जमीन के ऊपर हम पानी नाजिल करते हैं और मुर्दा जमीन जिंदा हो जाती है, ऐसे ही हम मुर्दों को जिंदा करेंगे। अल्लाह तबारक तआला ने कयास नहीं किया, एक नजीर को दूसरे नजीर के ऊपर फिट किया गया कि नहीं? अल्लाह तबारक तआला ने खुद बताया है कि एक चीज अगर आपको नजर आ रही है और दूसरी चीज वैसे ही हो तो वही हुक्म इसके ऊपर भी लगा दिया जाता है। जैसे अल्लाह ताला ने क्या फरमाया कि अगर जमीन मुर्दा है तो पानी गिराने के बाद, पानी नाजिल कर देने के बाद हम मुर्दा जमीन को जिंदा कर देते हैं, ऐसे ही हम आदमी जब मर जाता है तो उसको जिंदा करेंगे सूरह इसराफील के ऊपर। अब देखिए कयास किया गया कि नहीं? तो कयासे सही के हम कायल हैं, कयासे फासिद के कायल नहीं है, गलत कयास के कायल नहीं है। जैसे किसी इमाम ने कोई मसला बना, वो कयास बना लिया, उसी के ऊपर वो मसाइल को मुतफर्रिक कर रहा है, उसको हम नहीं मानते। कयासे सही का जवाब है वो भी कुरान से। अब हम ये कहते हैं कि अब कुरान ये बताता है कोई नुकसानदेह चीज, मसलन कोई कीड़ा इसमें गिर जाए, कोई कीड़ा, अब हम ये देख रहे कि कीड़ा जहरीला है, कुरान हकीम कहता वला तुल्कु बियदिकुम इला तहलुका, अपने आप को हलाकत में मत डालो, कीड़ा जहरीला है, पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते आप, कुरान ने बताया पानी इस्तेमाल नहीं कर सकते, बराबर है? ऐसा कीड़ा गिर जाए। अच्छा, उसके बाद देखा गया कि भाई ऐसा कीड़ा है जो जहरीला नहीं है, जहरीला नहीं है कीड़ा, बल्कि मक्खी की तरह है, जैसे मक्खी में खून नहीं होता, या ऐसी ऐसा कोई मकोड़ा जिसके अंदर खून नहीं होता, कीड़ा ऐसा कोई कीड़ा जो जातु दम नहीं है, खून वाला नहीं है, अगर चाहो तो इस्तेमाल कर लो, ना चाहो तो ना इस्तेमाल कर लो। ये उस फलसफे का जवाब है जो इंतहाई बकवास किस्म का फलसफा था। बहरहाल आगे बढ़े, हमारे एक अजीज ने कहा कि मौलाना इसका जरा एक्सप्लेनेशन कर दीजिए, सो कर दिया जी। आगे अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया वमा खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, इससे पहले वही बात कही जो साहिब हिदायत थे हमेशा, जिनके पास हिदायत नहीं थी उन्होंने उनको बुरा भला कहा, पागल है ये, मजनू है ये, गुमराह है ये, किनको कहा गया? वो जो रास्ता बताने के लिए आए थे, ये तो अंबिया इकराम के और उनके कौमों की तारीख रही है, अगर यही चीज साहिब हिदायत लोगों के ऊपर दोहराई जाए तो जाए ताज्जुब क्या है, जाए ताज्जुब क्या है, और वही हो रहा है। अल्लाह ने फरमाया खलकतुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियाबुदून, हमने जिन्नों को और इंसानों को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है, बराबर है? तो पहले किसकी पैदाइश हुई है, जिन की कि इंसान की? अरे जिन बहुत पहले पैदा हुए थे, और जिन्नों से पहले मलाइका, जिन्नों से बहुत पहले अल्लाह तबारक तआला ने फरिश्तों को पैदा किया, वो नूर से, ये नार से, और ये खाक से,
نور نار خان. پہلے نوری مخلوق آئی فرشتے, اس کے بعد ناری مخلوق آئی, اور اس کے بعد خاک مخلوق. سورہ طور ہے, اللہ تبارک و تعالی نے بیت معمور کی قسم کھائی, وطور وکتاب مستور فی رقد منشور والبیت المعمور. مالک ابن ساسا کی روایت صحیح ہے میں بخاری اور مسلم میں, کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب معراج میں گئے تو آپ کو جب ساتویں آسمان پہ لے جایا گیا تو آپ نے دیکھا ایک مسجد ہے, حضرت جبریل نے بتایا اس مسجد کا نام بیت معمور ہے, اور اس مسجد کے اندر 70,000 فرشتے ایک ساتھ داخل ہوتے ہیں, اور جب نکلتے ہیں تو قیامت تک ان کی باری نہیں آتی 70,000. یہ مالک ابن ساسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے بخاری اور مسلم کے اندر, یہ بیت معمور ہے. اس کے بعد یہ ارشاد فرمایا گیا کہ جب جنت میں لوگ پہنچ جائیں گے تو سب سے پہلے ان کی شادی کر دی جائے گی. حدیث میں یہ ہے کہ پہنچتے ہی سب سے پہلے کھینچ کا انتظام بڑا اچھا رہے گا. حدیث میں بتایا گیا کہ کھینچ میں کون سی چیز رہے گی, پہلے مچھلی کی کلیجی لائی جائے گی, اور ایک بیل گھوم رہا ہے وہاں. مسلم شریف کی ایک لمبی روایت ہے, ایک بیل گھوم رہا, بڑا موٹا تگڑا ہو گیا. جتنے جنتی جائیں گے گوشت کافی ہے کھانے کے لیے, ان کو ناشتہ دیا جائے گا اس بیل کا, یا اس بیل کا کلیجا نکالا جائے گا. تو اس طریقے سے مہمان نوازی, اور پہنچتے ہی شادی کر دی جائے گی. وزوجنا بحورین عین, تنہا نہیں رہے گا وہاں, فوراً حور عین سے شادی کر دی جائے گی. شادی بڑے اعزاز و اکرام کے ساتھ ہوگی, وہاں ڈوری نہیں, وہاں نکاح پڑھائی نہیں, کچھ نہیں ہے, بڑے اعزاز و اکرام کے ساتھ حور عین کے ساتھ شادی کر دی جائے گی. اور عورتیں حور عین سے پوچھا نہیں جائے گا کہ تمہیں کون سا مرد پسند ہے, لیکن یہاں کی عورتوں سے پوچھا جائے گا تمہیں کس کے عقد میں دے دیا جائے. اگر پہلے شوہر کے ساتھ رہنا چاہتی ہیں اس کے حق میں دے دیا جائے گا اس, اور اگر اس کو پسند نہیں کرتی ہیں یا کسی اور کو پسند کرتی ہیں تو وہ کہہ دیں گے اللہ جس کے عقد میں تو دے دے, ان سے اجازت لی جائے گی. اب بتایا گیا والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم وما نتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. اب کچھ لوگ ایسے ہیں, باپ دادا بھائی, یہ چلے گئے ایک کلاس میں, اور بیٹے رہ گئے یہ بی کلاس میں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ کیا کرے گا کہ بی کلاس والوں کو اے کلاس میں لے آئے گا, ادھر سے ادھر نہیں لائے گا, اس لیے کہ اگر ادھر سے ادھر لے آئے تو یہ ظلم ہوگا, لیکن ادھر سے ادھر لے جائے تو یہ فضل ہوگا. ایک ہوتا ہے عدل, ایک ہوتا ہے فضل. عدل قانون کا پابند ہوتا ہے, فضل قانون کا پابند نہیں ہوتا. عدل قانون کا پابند ہوتا ہے, فضل قانون کا پابند نہیں ہوتا. جیسے میں مثال سے سمجھاؤں, میں نے دو آدمیوں کو لان صاف کرنے کے لیے صبح سے شام تک یہ کہا کہ 10 بجے سے لے کر 4 بجے تک تم لوگ لان کی صفائی کرو گے, اور 100-100 روپیہ ہم دیں گے دونوں کو, 100 روپیہ تم کو, 100 روپیہ تم کو. شام ہو گئی, 4 بج گئے, 100-100 روپیہ ہم نے دونوں کو دے دیا, یہ عدل ہے. اس کے بعد ایک کو بازو میں لے جا کر کے میں 100 روپیہ اور دے دیتا ہوں, کہا کہ یہ میری طرف سے, اس کو کہتے ہیں فضل. 100 روپیہ نہ دینا یہ ظلم ہو جائے گا, 100 روپیہ دینا عدل ہوا, لیکن 100 روپیہ مزید بڑھا کر کے دے دیا گیا یہ فضل ہے. گویا کہ عدل قانون کا پابند ہوتا ہے, فضل قانون کا پابند نہیں ہوتا ہے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کسی کے ساتھ عدل کرتا ہے, اور عدل کے ساتھ فضل بھی کر دیتا ہے. تو اللہ فضل فرمائے گا بی کلاس والوں کو, اللہ فرما رہا ہے کہ ان کو ہم لاحق کر دیں گے, الحقنا بهم ذریتهم, ان کی ذریت کو ان کے ساتھ ملا دیں گے, اور ما لتناهم من عملهم من شيء, ان کے عمل کو ہم کم نہیں کریں گے. بی کلاس والوں کو اے کلاس میں. اس کے بعد جنتیوں کے بارے میں کہا گیا کہ بیٹھے رہیں گے اور ٹیبل لگ جائے گا, انواع اقسام کی چیزیں, فواقے اور کھانے پینے کی تمام چیزیں, مرغے اور سب ساری چیزیں, کھینچ زبردست رہے گی. یتنازعون فیہا کاسن, گلاس رکھے ہوئے ہوں گے, ایک دوسرے کے اوپر جھپٹیں گے, اور کسی کی بوٹی اپنے اس میں رکھ لیں گے, یہ اس طرح کے مذاق چلے گا. لا لغون فیہا ولا تاثیم, وہاں لغو بات نہیں ہوگی, گناہ کی چیز نہیں ہوگی. مذاقن ان کی اپنے پلیٹ کی بوٹی وہاں رکھ دیں گے, ان کی پلیٹ کی بوٹی اپنے میں رکھ لیں گے, اس طریقے سے ایک مذاق چلے گا اور باتیں کریں گے. اور سرو کرنے والے, ویطوف علیہم غلمان کانہم لؤلؤ مکنون, اتنے خوبصورت وہاں سرو کرنے والے ڈھوکر ہوں گے کہ جیسے چھپے ہوئے موتی, اتنے خوبصورت. یہاں کے ویٹر تو بدبو مارتی ہے تھوڑی, بازو میں اگر بیٹھ جاؤ ذرا ہٹ جا, ارے ہٹ جا, نہا لے, کتنے دنوں سے نہایا. تو وہاں کانہم لؤلؤ مکنون, گویا کہ وہ چھپے ہوئے موتی ہیں. اس طریقے سے وہاں سرو کرنے والے, ٹیبل کے اوپر کھینچ کو سرو کرنے والے, یہ سارے کے سارے اس طریقے سے, کانہم لؤلؤ مکنون.
فاق بلا بعضهم على بعض يتساءلون آگے سا آمنے سامنے بیٹھ کر کے وہ سوال کر رہے ہوں گے. اللہ نے بڑا رحم کیا, فمن اللہ علینا ووقانا عذاب السموم, جہنم سے بچ گئے. اللہ نے بڑا احسان کیا, ہم تو ڈر رہے تھے کہ پتہ نہیں ہمارے ساتھ کیا کیا جانے والا ہے. اس طریقے سے آپس میں کھاتے بھی رہیں گے اور بیٹھ کر کے مذاق ایسا چلے گا, مذاق ہوگا, مذاق نہیں ہوگا. مذاق اور مذاق میں فرق ہے. مذاق میں آدمی کا دل دکھ جاتا ہے, لیکن مذاق میں آدمی کا دل نہیں دکھتا. ایک بڑھیا آتی ہے کہتی ہے اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرما دے, میں جنت میں چلی جاؤں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کوئی بڑھیا جنت میں نہیں جائے گی. یہ مذاق ہے, مذاق نہیں ہے, مذاق ہے, حقیقت کا اظہار ہے. ہو کر کے رونے لگی, کہا کہ کیوں رو رہی, کہا کہ میں نے یہ کہا تھا کہ اللہ کے رسول میرے لیے دعا فرما دے میں جنت میں چلی جاؤں, آپ کہہ رہے ہیں کہ جنت میں بڑھیا جائے گی. کہا اللہ کی بندی میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہاں کوئی بوڑھی بنا کر کے نہیں ڈالی جائے گی, ساری عورتیں جوان بنا کر کے ڈالی جائیں گی. یہ حدیث بتا رہی ہے کہ جنت میں عورتیں بھی جائیں گی اور ان کے ساتھ وہی کچھ ہوگا جو مردوں کے ساتھ ہوگا. جتنی نعمتیں مردوں کے لیے اتنی نعمتیں عورتوں کے لیے, بالکل کمی نہیں ہوگی. تو یہ شادی کی پارٹی کا منظر ہے جو کئی آیتوں کے اندر الگ ترتیب کھینچا گیا. وزوجنا بحورین عین, اچھا حورین سے شادی کی. اب وہاں سے نیچے باپ دادا کہیں اور ہیں تو آ رہے ہیں, بیٹے کی شادی ہو رہی تو چلو بھائی مل کر کے آتے ہیں, ذرا کھینچ کھانچ کر کے آتے ہیں شادی وادی میں, تو سب آ رہے ہیں وہاں. اس طریقے سے وہاں کا ماحول, سورۃ طور کا مطالعہ کیجیے, مزہ آ جائے گا آپ کو. ترجمہ خالی دیکھ لو, تفسیر بھی دیکھنے کی ضرورت نہیں ہے, ایک دم ترجمہ دیکھ لیجیے, مزہ آ جائے گا. اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا, یہ بتاؤ تم خود پیدا کیے گئے ہو یا کسی چیز سے پیدا نہیں کیے گئے ہو, ایسے ہی پیدا ہو گئے ہو, یا تم خود اپنے خالق ہو. ظاہر ہے کہ تم خود سے پیدا نہیں ہوئے ہو اور نہ تم اپنے خالق ہو. تو تمہارا کوئی خالق ہے کہ نہیں ہے؟ ظاہر ہے جو خالق ہے وہی عبادت کے لائق ہے. پھر ایک سوال کیا گیا, لوگ کہتے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول کیوں بنایا گیا؟ جواب دیا گیا کہ چلو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, اب دیکھیے تم یہ کہہ رہے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو رسول کیوں بنایا گیا, اچھا یہ بتاؤ ہدایت کے لیے کسی رسول کا بھیجا جانا ضروری تھا کہ نہیں؟ ضروری تھا. تو اب یہ تم بتاؤ گے کہ کس رسول کو بھیجنا چاہیے یا ہم بتائیں گے؟ اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم بتاؤ گے کس رسول کو بھیجنا چاہیے. اس کا مطلب یہ تم یہ کہنا چاہتے ہو کہ خالق تو اللہ ہو مگر حکم تمہارا چلے. بھائی ہدایت کے لیے کسی کو بھیجنا تھا, ہم نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو چنا, تم کون ہوتے اس میں دخل اندازی کرنے والے کہ ان کو بھیجنا تھا ان کو بھیجنا تھا, محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو کیوں بھیجا گیا؟ اس کے بعد سورہ نجم ہے, سورہ نجم کے اندر اللہ تبارک تعالی نے ستارے کی قسم کھائی جو چھپ جاتا ہے. والنجم اذا ہوا ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى. قسم ہے اس ستارے کی جو جھک جائے. یہ بتاؤ ستارہ جب تک چھپتا نہیں تب تک تاریکی رہتی ہے, اور چھپنے کا مطلب یہ ہے کہ صبح نمودار ہونے والی ہے. جب تک ستارہ جھکتا نہیں آدمی اپنی قریب کی چیز کو اچھی طریقے سے دیکھ کر فیصلہ نہیں کر پاتا وہ کیا ہے. تھوڑے فاصلے پر ابھری ہوئی چٹان کو دیکھتا ہے کہ کوئی بھیڑیا بیٹھا ہوا, کوئی شیر بیٹھا ہوا ہے, ڈر جاتا ہے. اندھیرے میں کسی چھوٹے درخت کو دیکھ لیتا ہے, سمجھ لیتا ہے کوئی انسان کھڑا ہے جو مجھے کھا لے گا مار دے گا. لیکن جب ستارہ چھپ جائے اور صبح نمودار ہو جائے تو ہر چیز صاف دکھنے لگتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اتنا پیارا استدلال کیا ہے کہ دیکھو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارے نبی کی پوری زندگی 40 سالہ زندگی تمہاری نگاہوں کے سامنے روشنی میں ہے, پوری زندگی روشنی میں ہے میرے نبی کی. بولو 40 سالہ زندگی تمہاری نظروں کے سامنے روشن, ایک ایک لمحہ تمہاری نگاہوں کے سامنے روشن ہے کہ نہیں؟ اب بتاؤ روشنی میں ہر چیز صاف نظر آتی ہے. 40 سال کی عمر روشنی میں گزاری ہے, اب وہ جھوٹ بول سکتا ہے؟ 40 سال تک تم نے جھوٹ کا تجربہ نہیں کیا, کبھی جھوٹ نہیں بولا میرا نبی, اب جھوٹ بولے گا؟ آخری عمر میں کوئی جھوٹ بولتا ہے؟ کیا تمثیل پیش کی گئی ہے اور کیا استشهاد ہے. والنجم اذا هوى ما ضل صاحبكم, اور کہا گیا کہ میرا نبی جو کچھ بولتا ہے زبان اس کی ہوتی ہے مگر بات ہماری ہوتی ہے. یہ مقام ہے, مقام نبوت کو واضح کیا گیا کہ زبان میرے نبی کی ہوتی ہے مگر بات میری ہوتی ہے. وہ جو زبان سے بولتا ہے حق بولتا ہے, چاہے غصے میں بولے تو حق بولتا ہے, اور اگر خوشی میں بولے تو حق بولتا ہے, چلے تو قانون چلتا ہے, رکے تو قانون رک جاتا ہے. یہ جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام ہے. رسول بیٹھے تو قانون بیٹھ جائے, رسول اٹھے تو قانون اٹھ پڑے, رسول چلے تو قانون چلے, رسول رک جائے قانون رک جائے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے رسول کا مرتبہ دیا ہے. یہ مقام رسالت ہے, یہ مقام نبوت ہے. پھر معراج کا واقعہ بیان کیا گیا,
अल्लाह ने अपने हबीब को अपने पास बुलाया, कहाँ तक? बस सिर्फ कलाम हुआ, कलाम हुआ। अल्लाह के रसूल ने मेराज में अल्लाह को अपनी आंखों से नहीं देखा, इसलिए कि हदीस मौजूद है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वापस आए तो हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल अराइता रब्बक, हल रअइता रब्बक, डिड यू सी जो लॉर्ड, क्या आपने अपने रब को देखा? अराइता रब्बक, नूरुन अन्ना अरा, भला मैं कहां उसको देख सकता हूं, नूर है वो, मैं कहां उसको देख सकता हूं। इसका मतलब है नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेराज में अल्लाह तबारक तआला को नहीं देखा, वरना हजरत अबू ज़र ग़फ़ारी ने यह सवाल किया था, क्या आप वहां गए थे, अपने रब को देखा? कहा नूरुन अन्ना अरा, तो नूर है, मैं कहां देख सकता हूं, मैं कहां देख सकता हूं, यानी आपने अपने रब को नहीं देखा। जब तक आदमी मौत से हमकनार नहीं होता, जन्नत में पहुंच नहीं जाता, तब तक अल्लाह तबारक तआला का दीदार नहीं कर सकता। उसके बाद यह फरमाया गया कि वाल्लैस लिल इंसानि इल्ला मा सअ, इंसान को वही कुछ मिलता है जो उसने कोशिश की है। यहाँ कहते हैं कुरान खानी, कुरान खानी, कुरान खानी कर कर करके बख्शते रहते मुर्दे के हक में। इसका मतलब ये हुआ कि मरने के बाद उसको आप अगर जहन्नमी हो तो जन्नती बना लेंगे, लेकिन यहां कहा गया वाल्लैस लिल इंसानि इल्ला मा सअ, इंसान जब मर जाता है तो उसका अमल खत्म हो जाता है, इंसान को वही कुछ मिलेगा जो उसने कोशिश की है। हाँ, कोई अमल ऐसा करके गया जिसमें उसका हाथ रहा हो, सदका जारिया करके गया अपने हाथ से, औलाद को नेक बना करके गया उसमें उसका हाथ है, इल्म छोड़ करके गया है जाहिर कि उसमें उसका हाथ है, तो इसका सवाब उसको मिलता रहेगा। बकिया कुरान खानी वगैरह का कोई सवाब उसको मिलता उलता नहीं है, ये सब दिल को बहलाने वाली बातें हैं, इसका कोई सबूत कुरान हदीस में मौजूद नहीं है। उसके बाद सूरह रहमान शुरू होती है, उससे पहले सूरह कमर है, सूरह कमर में अल्लाह तबारक तआला ने इरशाद फरमाया कि इख्तरबत अस-साअतु वंशक्कल कमर, क़यामत करीब आ गई और चाँद के दो टुकड़े हो गए। इसका मतलब ये कि चाँद का दो टुकड़े होना इस बात की दलील है कि चाँद अगर दो टुकड़े हो सकता है तो एक दिन पूरे के पूरे अजरा में समादिया को टुकड़े टुकड़े कर दिया जाएगा, दरहम बरहम कर दिया जाएगा। ये हुआ ऐसा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुतालबा किया गया, अबू जहल वगैरह ने मुतालबा किया कि हम आपको नबी मान लेंगे, शर्त यह है कि आप चाँद के दो टुकड़े करके बताइए। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी उंगली से चाँद की तरफ इशारा किया और चाँद के दो टुकड़े हो गए। जबले बू कुबैस के ऊपर देखा गया कि जबले बू कुबैस के ऊपर ये मौजूदा दिखाया गया, आधा चाँद पहाड़ के इस तरफ और आधा चाँद पहाड़ के इस तरफ, और इसके गवाह कौन कौन? हजरत जुबैर इब्न मुतीम, हजरत अब्दुल्लाह इब्न मसूद, हजरत अली रजी अल्लाह तआला अन्हु, बहुत सारे सहाबे किराम ने अपनी आंखों से चाँद के दो टुकड़े होते देखा है। और साइंस भी अगर गौर किया जाए तो कहते हैं कि चाँद पर पहुंचने वालों ने जब चाँद की सतह को देखा, उसके सरफेस को देखा, तो देखा कि बहुत बड़े बड़े क्रेट्स हैं, वो क्रेटर्स हैं, बहुत सारे क्रेटर्स। क्या होते हैं? आतिशफशानी गढ़े, जैसे वोल्केनो फटता है ना, आतिशफशा, तो आतिशफशा के फटने से जो गढ़े हो जाते हैं उन गढ़ों को क्रेटर बोलते हैं अंग्रेजी में। तो बहुत सारे क्रेटर्स वहां देखे गए। क्या इससे इस्तदलाल ये नहीं किया जा सकता कि कभी कोई चीज फटी हो किसी की अंगुष्ट से और अंगुष्ट से इशारा करने के बाद कोई चीज फट गई हो थोड़ी देर के लिए और फिर जो ग्रेविटी है, कानून इंजेजाब है, कानून इंजेजाब ने थोड़ी देर के अंदर दोबारा उसको मिला दिया, मुमकिन है। और साइंस ने इसको मुमकिन करके बताया कि चांद फट सकता है। जब आतिशफशानी गढ़े वहां मौजूद है तो थोड़ी देर के लिए फट गया होगा, और जो अल्लाह तबारक व तआला ने ग्रेविटी रखी है, लॉ ऑफ ग्रेविटी, जो कशिश-ए-सिक्ल है, कानून इंजेजाब जिसको बोलते हैं उर्दू में, कानून इंजेजाब, लॉ ऑफ ग्रेविटी, तो कानून इंजेजाब ने दोबारा उन दोनों को आपस में मिला दिया, पॉसिबिलिटी जाहिर कर दी गई कि पॉसिबल है ऐसा। मैंने तो एक किताब के अंदर, और करीब आ जाओ, मैंने एक किताब के अंदर तो यह पढ़ा कि केरला के अंदर एक मस्जिद है, उसके ऊपर लिखा हुआ है, और हाफिज जमादुद्दीन इब्ने कसीर, जिनकी यह तफसीर इब्ने कसीर है और जिनकी तारीख की किताब अलबिदाया वन्निहाया, अलबिदाया वन्निहाया के अंदर लिखा है कि मुझसे कई लोगों ने यह बयान किया कि हिंदुस्तान में एक मस्जिद ऐसी है जो उस दिन बनाई गई जिस दिन शक्कुल कमर का मौजूदा पेश आया था। वो मस्जिद तब से बनी हुई है। लोग बताते हैं कि इसका मतलब हिंदुस्तान में इस्लाम कब आया है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के फौरन बाद। गोया हिंदुस्तान से मदीने का बड़ा गहरा ताल्लुक है, बड़ा गहरा ताल्लुक है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने नबी के जमाने ही में, कहते हैं कि राजा इधर से गया था, वो अपने उसके ऊपर टहल रहा था छत के ऊपर महल के, उसने देखा कि चांद के दो टुकड़े हो, तो बहुत परेशान हुआ, ये क्या हुआ, कुछ तो भी हुआ है दुनिया में, उसने पता लगाया, तो खुद गया वो, ये
बहुत बड़े मुहक्किक हैं, मौलाना रईसुल अहरार नदवी, उन्होंने इस तहकीक को लिखा है अपनी किताब के अंदर और कहा कि वो राजा गया है और बाकायदा अपने साथियों के साथ उसने इस्लाम कबूल किया। उसका नाम अब्दुल्ला रखा गया। जद्दा की बंदरगाह पर आकर के वापस आना चाह रहा था, वहीं पर बीमार हुआ, मर गया और वहीं पर, और उसने वसीयत की थी कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबा अगर इस तरफ से आएँ तो उनका बड़ा इकराम करना, और हो सकता है कि कुछ लोग जो है कहते हैं कि यहाँ फलां सहाबी की खबर, हो सकता कि सही, मुमकिन मुमकिन पॉसिबल। उसके बाद अल्लाह ताला ने फरमाया हमने कुरान को आसान कर दिया, कोई है इससे नसीहत हासिल करने वाला? लोग कहते हैं कुरान बहुत मुश्किल है, ऐसा कुछ भी नहीं। वलकद यसरना कुरान लिज़िक्र फ़हल मिन मुद्दकिर, सूरह रहमान शुरू होती है, सूरह रहमान के अंदर अल्लाह तबारक ताला ने इरशाद फरमाया कि ये मेरे बंदो, मैं जो कुछ देता हूँ पैकिंग में देता हूँ, केला पैकिंग में है, सेब पैकिंग में है, गेहूँ पैकिंग में है, जौ पैकिंग में है, वल अर्द बदाहा للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام, ذات الأكمام का मतलब होता है पैकिंग, पैकिंग क्या, पैकेज्ड, पैकेज्ड, हम हर चीज को पैकेट में देते हैं, ऊपर कोई चीज खुली हुई हो अगर दुकान में आप लेंगे? अल्लाह फरमा रहा है अरे मेरे बंदे एक एक चीज जो मैं तुझे देता हूँ प्योर देता हूँ, उसके अंदर मिलावट नहीं होती किसी चीज, जरा सी मिल जाए खुली हुई, हम खुली हुई चीज तुझे नहीं देते, हर चीज पैकिंग के साथ देते हैं, केला देख पैकिंग के साथ है, तो मेरी बारगाह में जो अपनी इबादत पेश कर वो भी कम से कम खालिस तो होनी चाहिए, मिलावट नहीं होनी चाहिए। हम पैकेज देते हैं तो तेरी हर इबादत पैकेज्ड होनी चाहिए, उसके अंदर इखलास की खुशबू, इखलास की खुशबू बसी होनी चाहिए। और रैहान का लफ्ज इस्तेमाल किया, रैहान यानी खुशबू, इसका मतलब यह कि रैहान हम देते हैं और हर चीज पैकेज देते हैं, ऐसे ही कोई भी इबादत मेरी बारगाह में पेश कर तो उसमें इखलास की खुशबूएं बसी हुई होनी चाहिए, इखलास की खुशबूएं बसी हुई होनी चाहिए और उसमें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इताअत की चमक दमक मौजूद होनी चाहिए, अल्लाह और उसके रसूल की इताअत की चमक दमक और इखलास की खुशबूओं की महक मौजूद होनी चाहिए, महक चमक दमक सारी चीजें मौजूद होनी चाहिए। उसके बाद मैंने फरमाया दो दरिया चलते, इधर से एक दरिया चला इधर से, आगे चल करके दोनों मिल गए, लेकिन अजीब बात यह है कि इन दोनों के दरमियान एक अनसीन बैरियर होता है जिसको हम बरज़ख कहते हैं। अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया मरजल बहरैन यल्तकियान बैनहुमा बरज़खुन ला यबगियान फबियै आलाय रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, फरमाया गया कि दो दरिया चलते हैं और आगे चल करके मिल जाते हैं, जैसे गंगा और जमुना ये दोनों अलग अलग चले, इलाहाबाद में जाकर के मिल गए संगम, और उसके बाद जब आगे बढ़ते हैं तो गंगा का पानी इधर दिखाई देता, जमुना का पानी इधर दिखाई देता, अनसीन बैरियर, गंगा का पानी जमुना में नहीं मिलता, जमुना का पानी गंगा में नहीं मिलता। इसी तरीके से आप देखेंगे डाभेल, डाभेल चले जाएं गुजरात में, गुजरात के इस शहर डाभेल से 10-12 मील के फासले पर समुंदर है। अच्छा, डाभेल की बहुत सारी नदियां हैं, तो क्या होता है जब टाइड होता है, जब मद होता है, तो मद में समुंदर का पानी पूरे के पूरे दरियाओं के पानी के ऊपर आकर के छा जाता है, और फिर जब जजर होता है, जब हटता है पानी, तो जैसे सांप अपनी केचुली से निकल आता है, ऐसे ही खारा पानी मीठे पानी के ऊपर से सांप निकल जाता है, मीठा पानी में मौजूद होता है। अल्लाह अकबर, देखिए समुंदर का जो खारा पानी है वो दरियाओं के मीठे पानी से नहीं मिलता, चढ़ गया लेकिन जब वापस हुआ टाइड, जब मद जजर में तब्दील हुआ, मद हुआ तो दरियाओं के मीठे पानी के ऊपर यह खारा पानी समंदर का चढ़ गया, लेकिन जैसे ही जजर हुआ, इस तरह जैसे सांप अपनी केचुली निकाल करके वापस आ जाए, ये मीठे पानी से वापस वैसे आ जाता है, मीठा पानी में रहता है। इसका मतलब है मीठे पानी और खारे पानी के दरमियान अल्लाह तबारक ने एक अनसीन बैरियर रखा जिसको बरज़ख से ताबीर किया गया, और अंग्रेजी में उसको सरफेस टेंशन बोलते हैं, सरफेस टेंशन। इस टेंशन की वजह से, सरफेस टेंशन की वजह से खारा पानी मीठे पानी में, मीठा पानी खारे पानी में नहीं मिलता। और जैकवी कोस्ट के फ्रांसीसी साइंदा हैं, ये माहिर अर्जियात में से है और समंदरों में तहकीक करता था। ये क्या नाम था इसका, जैकवी कोस्ट, ये फ्रांसीसी नाम कैसा इनको तो फ्रांसीसियों का, जैकवी कोस्ट्यू, तलफ़ प्रोनंसिएशन करते हुए भी जरा गड़बड़ लगता है, जैकवी कोस्ट्यू। और ये जो वर्स है मरजल बहरैन यल्तकियान, दैट इज द वर्स, दैट शॉर्ट कोस्ट्यू द राइट वे, यही वो आयत है जिसने कोस्ट्यू को सिराते मुस्तकीम दिखा दिया। कैसे, दर हकीकत ये आपने जिब्राल्टर के पास, आपने जिब्राल्टर जिन्होंने समंदरों का मुताला किया हुआ है और समंदरियात
उन्होंने पढ़ा हुआ है, पहरियात का मुताला किया हुआ है, समंदरों में जो लोग तहकीक करते हैं उनमें एक है जैक विकोस्कीउ, उन्होंने आबनाए जिब्राल्टर के पास पानियों का मुताला करना शुरू किया। तो उनको पता चला कि आबनाए जिब्राल्टर के जुनूब जुनूबी साहिल में, अब अगर दुनिया का नक्शा आपके सामने है, मैंने तो पढ़ा हुआ है, दुनिया का अगर नक्शा आपके सामने है तो आबनाए जिब्राल्टर जबले तारिक जिसको बोलते हैं, हजरते तारिक इब्ने ज़ियाद ने जिस तरफ से अंदलुस के ऊपर हमला किया है, तो आप देखेंगे कि आबनाए जिब्राल्टर के जुनूबी साहिल पर मराकश है और शिमाली साहिल के ऊपर स्पेन है। आप देख रहे हैं दुनिया का नक्शा, आबनाए जिब्राल्टर के जुनूबी साहिल के ऊपर मराकश है, यह मराकश रहा, और इसके शिमाली साहिल के ऊपर स्पेन रहा, यह अंदलुस रहा, और जबल तारिक यही है। ये इन्होंने देखा कि जहां बहरे रूम, बल्कि यूं कहिए आप बहरे कुलसुम और अटलांटिक सी और मेडिटेरियन सी दोनों जहां पर मिल रहे हैं, वहां पर उन्होंने देखा कि दोनों का पानी आपस में मिलता नहीं, दोनों का पानी अटलांटिक सी का और मेडिटेरियन सी का दोनों का पानी आपस में मिलता नहीं। वजह उन्होंने दरियाफ्त की तो पता ये चला कि पानी में, इस समुन्द्र के पानी में, खारे में बहुत सारे चश्मे उसी में से उबल रहे हैं मीठे पानी के, और ये 45 डिग्री का 45 डिग्री का जाविया बनाते हुए ये चश्मे मीठे पानी के आगे बढ़ते हैं और बढ़ते चले जाते हैं, यहां तक कि ये कंघियों के दंदानों की शक्ल इख्तियार करके से घेर लेते हैं। जैक विकोस्कीउ ने तहकीक करने के बाद बताया कि इसी वजह से इसका अटलांटिक सी का पानी मेडिटेरियन सी के अंदर मिलता है। उसको जब आयत दिखाई गई मुझे कलमा पढ़ाओ ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो दर हकीकत जैक भी कोस्टू ने इसी आयत को सामने रख करके इस्लाम कबूल कर लिया। तो लिखने वाले ने लिखा जैक विकोस्कीउ द राइट वे, यही वो वर्स है, यही वो आयत है जिसने जैक विकोस्कीउ के सिराते मुस्तकीम की का सबब बना, यही वो आयत करीमा है। उसके बाद फरमाया गया यस अलहु मन फिस समावात वल अर्ध, कायनात में जितनी चीजें सब अल्लाह से मांग रही हैं, और आपको मालूम है सबसे ज्यादा मोहताज दुनिया में कौन, पेड़, दरिया, समुंदर, कायनात की एक एक चीज, सबसे ज्यादा मोहताज कौन है कायनात में, इंसान। साबित करूं कैसे, हवा ना रहे इंसान जिंदा रहेगा नहीं ना, और अगर इंसान ना रहे तो हवा का क्या बिगड़ने वाला, हवा तो ऑलरेडी है ही है। सूरज अगर ना रहे, सूरज की रोशनी रहे, इंसान का बिगड़ जाएगा, लेकिन अगर इंसान ना रहे सूरज का क्या बिगड़ने वाला, बहुत सारे लोग चले गए, सूरज तो वही है। इसी तरीके से पानी मदारे हयात, पानी ना रहे तो आदमी मर जाएगा, लेकिन आदमी मर जाए तो पानी का क्या बिगड़ने वाला। इसका मतलब यह हुआ कि सबसे ज्यादा मुहताज इस सफ़े हस्ती के ऊपर अगर कोई है तो वह इंसान है। इसी वजह से अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया या अय्युहन नास अंतुमुल फुकराउ इलल्लाह, तुम सबके सब अल्लाह के मुहताज हो। पानी बंद कर दे मर जाओगे, हवा बंद कर दे तो मर जाओगे, एक एक लम्हे का शुक्र अदा नहीं कर सकते अल्लाह तबारक तआला। इंसान कितना नाशुक्र है, नहीं कितना नाशुक्र है, बड़ा नाशुक्र है। उसके बाद फरमाया गया या माशर अल जिन वल इंस इन इस्ततातु मन तनफुजु मिन अक्तारिस समावात वल अर्दि फनफुजु, तुम्हारी मिसाल उस घोड़े की सी है जिसके गले पर रस्सी डाल करके मुठा ठोंक दिया गया हो, अब जब तक जहां तक रस्सी दराज होती है बस वहां तक ऐसे खींचेगा, उसके बाद देखेगा कि मैं अब आगे नहीं जा सकता, फिर घूम घूम करके वहीं चलेगा, आगे नहीं जा सकता। ऐसे तुम्हारा हाल ये है कि तुम उस घोड़े की तरह हो, भाग नहीं सकते, तुम कायनात के अतराफ से, इस कायनात की हुदूद से बाहर अगर निकल सकते हो निकल करके बताओ, नहीं निकल सकते ना, घिरे हुए हो, तुम्हारी मिसाल जिंदान की सी है। और गालिब ने बिल्कुल सही, बहुत अच्छा शेर कहा है उसने, मिसाल ये मेरी कोशिश की है कि मुर्गे असीर
گرے قفس میں فراہم خس آشیاں کے لیے. بہت ہی حسین شعر ہے. وہ یہ بولتا ہے کہ میری مثال, میری کوشش کی مثال تب وہ دو جو میں کر رہا ہوں, دوڑ دھوپ کر رہا ہوں, مکان بنا لے رہا ہوں, یہ کر رہا ہوں, دکان بنا لے رہا ہوں, مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغے ایسے, مرغ مانے چڑیا, برڈ, مرغے ایسے, ایک قیدی چڑیا جس کو پنجرے میں رکھ دیا گیا ہو, وہ وہاں سے اٹھا اٹھا کر کے تنکے ادھر ادھر قفس کے اندر ہی وہ اپنا گھر بنا رہا ہے, قفس کے اندر ہی گھر بنا رہا ہے. کتنا بے وقوف ہے وہ پرندہ, اندر پنجرے کے اندر بند ہے لیکن وہاں سے تنکے اٹھا اٹھا کر کے اسی میں گھر بنا رہا ہے. ارے بے وقوف, تو آلریڈی قید ہے, وہاں مکان بنانے سے کیا فائدہ ہے؟ دیکھو کتنے بے وقوف ہیں لوگ, گھرے ہوئے چاروں طرف سے, زندہ نہیں ہے, بھاگ نہیں سکتے اس جیل سے, مکان بنا رہے. مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغ اسیر کرے قفس میں فراہم خاص آشیاں کے لیے اپنا آشیاں بنا رہے اندر اندر, اور بےچارہ قیدی ہے. ہماری مثال اسی کوشش کی ہے, بنگلے بنا رہا ہے بے وقوف, دکانیں بنا رہا ہے بے وقوف. اس کی مثال تو اس چڑیا کسی ہے جو پنجرے میں بند ہو اور اس کے اندر خس لا کر, خس مانے تنکے, تنکے لا لا کر کے اسی قفس کے اندر آشیاں بنا رہا ہے. اس سے زیادہ بے وقوفی اور کیا ہو سکتی ہے؟ بہت اچھا بڈھے نے بہت اچھی اچھی باتیں کہی گئی. مثال یہ میری کوشش کی ہے کہ مرغ اسیر کرے قفس میں فراہم خس آشیاں کے لیے. اس کے بعد یہ بیان فرمایا گیا دو جنتیں, یہ دو جنتیں مومن کو ملنے والی ہیں. ایک جنت بولے تو پوری سونے کی ہے, زمین سونے کی, محل سونے کا, چمچہ سونے کا, پلیٹ سونے کا, ساری استعمال کی چیزیں سونے کی, یہ اللہ تبارک کرے گا. ومن دونہما جنتان, اس کے علاوہ دو جنت ہیں, ومن دونہما اس کے علاوہ دو جنت ہیں, یہ سب چاندی کی, اس میں ساری چیزیں چاندی, فرش چاندی کا, محل چاندی کا, چمچے چاندی کے, پلیٹ چاندی کے, کنگن چاندی کے, ساری چیزیں چاندی کی. بعض لوگوں نے تو یہاں تک کہا ہے کہ دو جنتیں ہوں گی, ایک جنت تو ہوگی شہری اور ایک ہوگی دیہاتی. شہر میں شہر جیسی عورت اور گاؤں میں گاؤں جیسی عورت, دونوں میں فرق ہوتا ہے. یہاں کا حسن غازے کا محتاج ہوتا ہے. پیچھے کر دے, سو رہا ہے تو ادھر بیٹھ, الرٹ ہو کر کے بیٹھ جی. تو خالی قرآن پڑھ رہا ہے, جنت میں نہیں جانا ہے. تو ولیمن خاف مقام ربہ جنتان فبأی ربکما تکذبان, ایک جنت ایسی جو سونے کی ہے, ساری چیزیں سونے کی, اور ایک جنت چاندی کی, چاندی چاندی ہی چاندی کی جنت ہے. اب کوئی لینے والا ہونا چاہیے نا, لینے والا ہونا چاہیے جنت. اور ایک تفسیر یہ کی گئی ہے, دو جنتیں, ایک شہری شہر جیسی عورتیں رہیں گی اور ایک جیسے بدو لوگوں کی عورتیں ہوتی ہیں, تگڑی اچھی موٹی تادی, یہ تو پھولوں جیسی ہوتے, وہ ذرا تگڑے رہتے, اچھے رہتے. تو اس طریقے سے دو دو جنتیں اللہ تبارک تعالیٰ عطا کرے گا. کبھی کبھی آپ شہر سے اگتا جاتے ہیں, شہر کی فضا سے چلو ذرا پکنک منا کر کے آتے ہیں پہاڑوں میں, ہے نا, یہ تفسیر بھی لے سکتے ہیں آپ. ولیمن خاف مقام ربہ جنتان, جو اللہ کے سامنے ڈرنے سے ڈر, اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے ڈر گیا, اس کے لیے دو جنتیں, جنتان. اب وہ کیسی جنتیں بتایا گیا, من کل فاکہۃ زوجان, ہر پھل میں سے دو قسم ہیں. یعنی ایک پھل تو وہ دنیا میں کھائے ہوئے ہوگا, دیکھے گا رے یہ تو یہی ہے, لیکن ایک پھل ایسا ہوگا دنیا میں اس کا تصور بھی نہیں کیا ہوگا, وہ پھل وہاں ملے گا. اور لڑکیاں کیسی, لڑکیاں کیسی ملے گی, فیہن خیرات حسان, لڑکیاں جسے شادی ہوں گی, خیرات, خیرات مانے حسن سیرت والی, اور حسان مانے حسن صورت والی, سیرت میں بھی آگے اور صورت میں بھی آگے. خیرات مانے حسن سیرت والی, جن کی سیرت و کردار کے اوپر حرف نہیں آیا ہوگا. اللہ نے فرمایا کہ جنوں کو جو جنیاں حوریں دی جائیں گی ان کو کسی جن نے نہیں چھوا ہوگا, اور انسانوں کو جنت میں جن بھی جائیں گے نا, ان کے لیے الگ پورا ایریا ہے ان کا, جیسے یہاں ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو بھی مکلف بنایا شریعت کا. لڑکیاں کیسی, کسی انسان نے ان کو چھوا نہیں ہوگا, کسی جنات نے ان کو ٹچ نہیں کیا ہوگا, ایسی. اور فیہن خیرات حسان, نیک سیرت, نیک صورت, اچھی صورت والی, اچھے کردار والی, وہاں غلط کردار کا کوئی تصور ہی نہیں. اس کے بعد سورہ واقعہ ہے, سورہ واقعہ میں بتایا گیا کہ تین قسم کے لوگ ہیں, وہ کنتم ازواجا ثلاثہ, ایک مقربین بارگاہ لائی. مثلا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا عرش ہے, اب اصحاب المیمنہ داہنے والے, اس طرف
ये इसको ऐसे तरीके साबित करो, ये पॉइंट लगा दो पॉइंट, और उसके बाद यहाँ से दो लकीरें मुसल्लस खींचिए ऐसे, ये है ना मुसल्लस खींचिए आप ऐसे, मुसल्लस बना दीजिए, ये सामने बारगाह इलाही है, ये असहाबुल मैमना है, ये असहाबुल मशमा है, और आगे मुकर्रबीन बारगाह इलाही, ये कुंतु मसवाले सलास है, वैसे हो गया ना, समझ में आ गया ना भाई, ऐसे मुसल्लस बना लीजिए, ये नुक्ता नुक्ते से ऐसे मुसल्लस बनाइए, ये राइट बन गया। अब ये मुसल्लस बनने के बाद आप देखें कि सामने अल्लाह तबारक व तआला का अर्श है, यह असहाबुल मैमना है दाहिने वाले, यह असहाबुल मशअमा है बाएं वाले, और ये बारगाह है वस्साबिकून अस्साबिकून उलाइका हुम मुकर्रबून, ये मुकर्रबीन बारगाह लाई हैं, ये तीन किस्म के लोग हैं, एक दाएं वाले एक बाएं वाले, बाएं वाले जहन्नम में, दाएं वाले जन्नत में, और एक मुकर्रबीन बारगाह लाई जन्नतुल फिरदौस में नबियों नबियों और शुहदा और सिद्दीकीन के साथ। उसके बाद सूरह हदीद है, सूरह हदीद में फरमाया गया क्यों नहीं अल्लाह की राह में खर्च करते हो जबकि ये कायनात जमीन और आसमान पूरी की पूरी अल्लाह की मीरास है, ये मीरास तुम्हारी नहीं है अल्लाह की मीरास है। एक दिन और मीरास कैसी सब खत्म हो जाता है ना, तो जो बचता है मरने वाले का सब कुछ उसी को मिलता है, तो कायनात में सब खत्म होने वाले मीरास किसको मिलने वाली है? आज भाई एक आदमी मिल जाता है मर जाता है उसके वारिसिन को मिल जाता है, इसलिए कि बाकी बचे हैं, जब कायनात में कोई बचेगा ही नहीं तो वरासत किसकी? बारी ताला की, वलिल्लाह मीरासु समावात वल अर्ज, जमीन और आसमान की वरासत सिर्फ अल्लाह की। उसके बाद ये कहा गया कि ईसाइयों ने एक बिदअत ईजाद कर ली रहबानियत की, दुनिया छोड़ देंगे समाज से हट करके जाएंगे खानकाहों में चले जाएंगे और वहीं जिंदगी बसर करेंगे, शादियां नहीं करेंगे, समाज से कट करें, ये बिदअत तो ईजाद की उन्होंने, और रहबानियत अली तदवामा कतबना अलैहिम इब्तिगा रिज़वानिल्लाह, बिदअत की तारीफ ये हुई कि आदमी नेकी की खातिर किसी चीज़ को ईजाद कर ले जिसका सबूत किताब व सुन्नत में मौजूद ना हो लेकिन इरादा यह हो कि इससे सवाब मिलेगा, इसी का नाम तो बिदात है। कहते हमने सवाब की खातिर से किया, अरे भाई बिदात कहते ही उसको है कि सवाब की खातिर आदमी कोई करे काम और उसका सबूत किताब व सुन्नत में मौजूद ना हो, इन्होंने ऐसे ही किया लेकिन इस रहबानियत को निभा नहीं सके। नतीजा क्या निकला? शादियाँ नहीं की तो कलीसाओं के अंदर गिरजाघरों के अंदर जो ननें थी उनके साथ इन्होंने गलत काम करने शुरू किए। इन्होंने दुनिया तो छोड़ा मगर दुनिया में इस तरीके से मुलव्वस हुए कि पूरे के पूरे डूब गए। ये 27वें पारे का खुलासा था। अल्लाह तबारक तआला हमें नेक अमल और अच्छी समझ की तौफीक अता फरमाए। 10-15 मिनट का वक्फा दिया जाता है, उसके बाद 28वें पारे की तफसील इंशाल्लाह।